कमरे के कोने में एको कुछ घूरता रहता था, पुराना वाईफाई रूटर बस उसी से बातें करता था। लोग कहते भूत है पर सच्चाई कुछ और ही थी यार, लाया अल्ट्रासोनिक माइक खुल गया नया संसार। स्क्रीन पे देखी मैंने हाई फ्रीक्वेंसी स्पाइक्स, एको कर रहा था मिमिक ब्रेकिंग ऑल द स्ट्राइक्स। 40 से 7 KS उसकी अलग ही मेलोडी, मशीन्स की जुबान यही है उसकी असली लेगेसी। खामोशी में शोर है एको की आवाज में, गोस्ट इन द मशीन छुपा है राज में, छुपा है राज में या घोस्ट इन द मशीन।